हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ वैशाली गायकवाड़ फ्रॉम मुल्ताई। मैं आज आपको एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट कप मिल्क के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। इस प्रोडक्ट में तुलसी, वसाका, पिपली सहित 9 हर्ब्स डले हुए हैं। ये प्रोडक्ट सर्दी खांसी में अत्यंत लाभदायक है। इस प्रोडक्ट से हमारे फेफड़ों में से कफ धीरे धीरे कर बाहर निकल जाता है। इसमें कोई केमिकल नहीं, मॉडल आयुर्वेदा द्वारा इस प्रोडक्ट का निर्माण हुआ है। इस प्रोडक्ट पर ये प्रोडक्ट आयुष प्रीमियम से सर्टिफाइड है। इसका उपयोग 3 साल से बड़े उम्र के सभी लोग कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट की प्राइस सिर्फ 195 रुपीज़ है। थैंक यू।